नमस्कार जी, पंजाब इंजीनियर में आपका स्वागत है। लखन, ये कौन सी मशीन है? ये मिनी माइक्रो पल्वराइजर मशीन है। अच्छा जी। जो गीले और सूखे पदार्थ की पिसाई करेगी। मतलब यही मशीन गीले माल पीसेगी, सूखा माल पीसेगी? दोनों काम करेगी। सूखे में जड़ी बूटी, लकड़ी मोटी सब पीस देगी, सारी चीजें पीस देगी। और गीले में जैसे घर का माल होता है, कैटरिंग वाला माल होता है, सब पीस देगी। सभी पिसाई हो जाएगी। अच्छा, ये सभी सेम मशीन है? सभी सेम मशीन है। अच्छा जी। इसका माल कहाँ से जाता है? माल यहाँ से जाएगा। अच्छा जी। और यहाँ से बाहर निकलेगा। अच्छा, यहाँ से निकलेगा। मोटर कहाँ लगेगी? मोटर